इस ठंडी के मौसम में एलर्जिक कफ खांसी के लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। खांसी आती है, इतनी ज़्यादा रात भर आती है, एकदम हैरान परेशान हो जाते हैं। तरह-तरह की सिरप, दवा सब कुछ इस्तेमाल करने के बाद भी खांसी नहीं जाती है। आज एक मैं आपको आयुर्वेदिक मेडिसिन, यूनानी मेडिसिन मैं आपको बताऊँगा। बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, 100% काम करती है। अगर आपको इन्फेक्टिव कफ नहीं है तो, अगर किसी इन्फेक्शन की वजह से खांसी नहीं है, साथ में फीवर नहीं है, बुखार नहीं है। अगर बुखार है तो वो इन्फेक्शन की वजह से है, उसके लिए अलग ट्रीटमेंट होता है। लेकिन अगर आपको सिर्फ खांसी है, तो आप अक्सीरे सूर्य नाम से एक पाउडर आता है, उसको आप शहद में मिला करके मिक्स करके अच्छे से उसको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद सुबह शाम आपको एक बार आधा चम्मच चाट लेना है। आपकी 100% खांसी में बहुत ज्यादा आराम देता है।